بسم الله الرحمن الرحيم. So let's start today's lecture. So basically, in the previous lecture that we studied, we started the topic of fractures, right? So in the last lecture, we had a look at the various kinds of fractures. We had already, discussed those lectures in biomechanics one. So we had a look at what was simple fracture, what was compound fracture. I gave you a detailed, description of what kind of fractures they were. And then we had a look at, numerous other types of fractures like avulsion fractures, like stress fractures, compression fractures, impact fractures and spiral fractures and green stick fractures. After that, we had a look at the whole process of fracture healing, right? उसमें हम लोगों ने स्टडी किया था यू नो अबाउट द वेरियस फेजेस थ्रू विच अ फ्रैक्चर गोज व्हाइल इट्स यू नो मूविंग टुवर्ड्स द रिकवरी फेज. सो उसमें हमने देखा था कि इनिशियली देयर इज अ हीमेटोमा फॉर्मेशन यू नो व्हेनेवर यू नो फ्रैक्चर टेक्स प्लेस हाउ द हीमेटोमा फॉर्म्स हाउ द ब्लड सीप्स आउट फ्रॉम द कैपिलरीज एंड एक्युमुलेट्स इन द टिश्यूज. उसके बाद वी स्टडीड किस तरह से उसमें इन्फ्लेमेशन कॉज होती है देन सॉफ्ट कैलस बनता है जिसमें सेल्स पेनिट्रेट करके वो बोनी स्ट्रक्चर बनाते हैं वोवन बोन बनाते हैं. उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता ग्रेजुअली यू नो दैट सॉफ्ट कैलस इज कन्वर्टेड इनटू अ बोनी कैलस एंड आफ्टर दैट द ऑस्टियोक्लास्ट दे विल यू नो रिजॉर्व ऑल द एक्सेस मटीरियल ऑल द एक्सेस सेल्स ऑल द डेब्रीज एंड then the bone will start moving towards remodeling, right? And then we had a brief discussion about the various devices or you know the various techniques that we can use to help keep the fracture stable, right? So aaj ka jo hamara topic hai basically ushi ko continue karte hue we'll have a look at few of the most common fracture fixation devices that can be used to you know keep the fracture stable while it heals itself, right? So because there is a whole healing process, ek proper due time chahiye hota hai ek fracture ko heal karne ke liye. To us pure process mein us fractured bone ko intact rakhne ke liye, stable rakhne ke liye, immobile rakhne ke liye aur usko itna time provide karne ke liye ki wo properly without re-breaking without you know getting re-injured you know it takes its whole course and gets healed properly, right? So we're going to have a brief look at what those internal fixation devices can be, right? Internal or external fixation devices can be, right? So what are the most common devices that can be used? We have wires, we have staples, pins, plates, screws, right? ये सारी चीजें किन materials की बनी हो सकती हैं? They can either be of stainless steel, titanium alloy or cobalt chromium alloy, right? So what are the various properties which determine कि किस type का जो है एक device required है, right? तो obviously whenever an orthopedic surgeon who is performing the whole surgery, is performing the whole process of applying those fixation devices, and have a look at the, you know, the extent of the damage that has been done, or the extent of injury, or the, you know, the severity of the fracture, or uske according the surgeon will decide ke kitni strength honi chahiye, either the fixation device is, you know, capable enough to hold that whole fractured bone in place or not. तो ऑब्वियसली अगर एक बहुत हाई इंटेंसिटी का फ्रैक्चर है बहुत यू नो डेलिकेट स्ट्रक्चर्स एंड यू नो इट नीड्स टू बी प्रॉपरली यू नो हेल्ड टुगेदर उसको स्टेबिलिटी उसके लिए ज्यादा चाहिए तो ऑब्वियसली यू नो प्रायोरिटी क्या होगी कि उस अच्छी स्ट्रेंथ वाला जो फिक्सेशन डिवाइस पे यूज किया जाए. देन द सेकेंड थिंग इज दैट द डिवाइस शुड बी क्रोजन रेजिस्टेंस क्रोड ना हो जंग ना लगे उसको लाइक क्रोजन इज किसी मेटल ऑब्जेक्ट को जंग लगना उसको करोजन कहते हैं इंग्लिश में. सो करोजन रेजिस्टेंस होना चाहिए होनी चाहिए उसमें एंड इजिली
it can be viewed on an imaging like MRI or CAT, right? And disadvantages kya ho sakte hain, fatigue of the device, you know, again stability wala effect hai, that it should keep the fracture stable and in place. So the first fixation device that we'll have a brief look is the wire fixation. Wire fixation mein kya hai? You can see it here in this picture. Aapko nazar aa raha hai ki ek fracture ko basically wire use karke apni position mein hold karke rakha hua hai. Bone ke around is tarah se yahan dekhen agar aap, to ye ek fracture hua hua hai, bone break ki di aur uske around is tarah se do wires laga ke un wires ko strongly properly एक दूसरे के अराउंड ट्विस्ट करके इस पूरे फ्रैक्चर को होल्ड किया हुआ एक प्लेस के अंदर, राइट? सो अ वायर फिक्सेशन कैन बी वन ऑफ द टाइप्स ऑफ फिक्सेशन दैट कैन बी यूज्ड. सो अब वायर यू नो वायर्स को अपनी प्लेस में होल्ड करने के लिए वायर टेंशनिंग या ट्विस्टिंग इंस्ट्रूमेंट्स यूज किए जा सकते हैं या क्रिम्पिंग सिस्टम यूज किया जा सकता है, राइट? सो यहाँ पर आपके सामने एक पिक्चर है जिसमें यू हैव बीन शोन अ टर्मिनल क्रिम्पिंग टूल जिसने वायर्स को प्रॉपरली यू नो इट नीड्स टू बी लाइक प्रॉपरली वूंड अराउंड और कॉइल्ड अराउंड ईच अदर दोनों वायर्स को, ताकि वो स्ट्रांगली उसको मतलब वो स्ट्रांगली उस फ्रैक्चर को होल्ड करके रख सके, ठीक है? सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट दैट द टर्न्स ऑफ द वायर शुड बी प्रॉपर, राइट? So what are the various drawbacks, because kya drawbacks ho sakte hain is process mein, ke through for this process there needs to be a bone hole jiske andar se jo hai wo wire ko pass karwana padta hai, theek hai? And breakage during tightening or as a result of fatigue. The wire can obviously it can, as compared to other fixation devices, it has less strength, so it can easily break. उसको टाइटन अगर आप कर रहे हो तो वो टूट सकती है उस टाइटनिंग के प्रोसेस में. ऑब्वियसली इट नीड्स टू बी टाइटन्ड इनफ ताकि वो जो है स्ट्रॉन्गली उसको होल्ड कर सके, तो बाज़ुकार उसको टाइट करते वक्त वो वायर जो है वो ब्रेक कर सकती है, या अगर फटीग हुई है उस प्लेस के ऊपर, उस फ्रैक्चर के ऊपर लोडिंग हुई है ड्यू टू फटीग, इट कैन ऑल्सो ब्रेक. सो दीज कैन बी द ड्रॉबैक्स ऑफ यूजिंग अ वायर. The second thing that can be used is a staple, right? Staples, आपको पता है क्या होते हैं? हम जो stapler use करते हैं paper को staple, दो तीन papers को या bunch of papers को staple करने के लिए हम staples use करते हैं. Very similar to that, bones के लिए भी staple use किए जा सकते हैं, ठीक है? They do not provide sufficient stability and can be used prior to rigid fixation. Rigid fixation से पहले आप इसको stapling के process को use कर सकते हैं. Stapling के process से क्या होते हैं कि basically अगर आप ये यहाँ पर देखें तो ये they have shown you the different types of staples that can be used. And staple करने से पहले क्या होता है कि जो bones होती हैं जिनको आपस में जोड़ना होता है, जिनको फिक्स करना है, जिनकी स्टेपलिंग करनी है, उनके अंदर से होल ड्रिल किए जाते हैं और फिर उस होल के अंदर इन स्टेपल्स को इंसर्ट कर दिया जाता है, राइट? सो आई हैव एडेड अ शॉर्ट वीडियो हियर इन योर लेक्चर व्हिच विल गिव यू अ डेमोंस्ट्रेशन ऑफ हाउ स्टेपलिंग कैन बी डन. सो लेट्स हैव अ लुक एट दिस वीडियो. Dynanite staple for Aiken osteotomy. A linear incision is made horizontally over the proximal phalanx of the great toe. A saw is used to create a closing wedge osteotomy. The lateral cortex is preserved to enhance the stability of the osteotomy. The Dynanite sizing guide is used to determine the correct Dynanite staple size. Turning the inserter handle clockwise, the Dynanite staple legs are open from an inward position to a parallel position. The Dynanite drill guide is centered across the osteotomy site. So if you see that, they're going to drill holes in, as I said, ki staples se pehle properly holes drill kiye jaate hain jinke andar staples ko insert kiya jata hai. So here you can see in this video that they're going to drill holes. Dynanite staple inward position to a
A 1.6 millimeter Dynanite drill bit is used to drill the first hole in the proximal portion of the osteotomy site. The drill bit is laser marked to help drill to the correct depth. If desired, a Dynanite alignment pin is inserted through the drill guide into the first drilled hole. A second hole is drilled on the distal portion of the fusion site. If desired, a second alignment pin may be used. The alignment pins are removed from the drilled holes. The drill guide is held against the cortical surface in order to maintain the location of the drill holes. Using the windows on the drill guide, the staple legs are inserted into the drilled holes. The drill guide is then removed. Using the staple inserter, advance the staple legs into the drill holes until the device is seated against the bone. Once the staple is seated against the bone, the inserter knob is turned counterclockwise to release the tension between the staple and the inserter. The inserter is slid away from the staple. The Dynanite tamp is used to fully seat the staple against the cortical surface. The low-profile Dynanite staple is seated flush to the cortical surface. The incision is closed and a compressive dressing is applied. So here you just had a look at a very good demonstration of, you know, how to apply staples, you know, when, you know, while, you know, fixing bones, right? अच्छा उसके बाद जो नेक्स्ट जो प्रोसेस है या नेक्स्ट फिक्सेशन डिवाइस है जो यूज की जा सकती है दीज आर द कृष्णर्स वायर्स और द के वायर्स राइट सो दीज वर इंट्रोड्यूस्ड इन 1909 बाय मार्टिन कृष्णर राइट एंड ये क्यों यूज होता है ये बेसिकली बोन फ्रेगमेंट्स को होल्ड करने के लिए प्रायर टू रिजिड फिक्सेशन से पहले अब बोन्स को उनकी अपनी ओरिजिनल पोजिशन में होल्ड करने के लिए ये के वायर्स को यूज कर सकते हैं एंड इसमें क्या होता है कि छोटे छोटे बोनी फ्रेगमेंट्स को बेसिकली स्किन के थ्रू इनको इंसर्ट करके इन वायर्स को उन छोटे छोटे फ्रेगमेंट्स को आपस में एक दूसरे के साथ होल्ड करके रखने के लिए के वायर्स यूज हो सकती हैं बट अगेन वही चीज है इसमें कि दे डू नॉट प्रोवाइड मच मैकेनिकल स्टेबिलिटी ठीक है सो दिस इज हाउ के वायर्स लुक राइट हियर यू कैन सी हाउ दीज के वायर्स एक्चुअली लुक ठीक है और यहाँ पर आपके सामने एक पिक्चर है जिसमें के वायर्स को इंसर्ट करके यहाँ पर ये दिखाया गया है इस तरह से परक्यूटेनियसली स्किन के थ्रू इनको इंसर्ट किया जाता है अगर फॉर एग्जांपल यहाँ पर फ्रैक्चर हुआ हुआ है और बोन के वेरियस फ्रेगमेंट्स बन गए हैं तो इन वायर्स को अंदर इंसर्ट किया जाता है अगेन एक डिवाइस मशीन के थ्रू इनको इंसर्ट किया जाता है और साथ साथ जो है उसको पूरा रेडियोलॉजी की हेल्प से देखा जाता है कि वो प्रॉपरली इंसर्ट हो रही है कि नहीं हो रही Once they are properly inserted into the bone fragment, जिसके बाद जो excess wire होती है, उसको cut कर दिया जाता है, and then this whole structure is, you know, covered up with a cast. और cast आपको पता है कि जो है वो most commonly जो है वो use होता है, you know, plaster of Paris का, जैसे मैंने आपको last lecture में बताया था कि fiber glass के cast ये बनना शुरू हो गया है. Anyhow, basically, K wires के साथ bone fragments को आपस में fix करके एक एक्सटर्नल कास्ट जो है वो अप्लाई कर देते हैं ठीक है सो यू शुड नो दैट परक्यूटेनियसली दिस होल प्रोसेस टेक्स प्लेस राइट सो यहाँ पर एक और बड़ी अच्छी सी पिक्चर है आपके सामने जिसमें इन्होंने बताया हुआ है कि किस तरह से के वायर्स को यूज किया जाता है सो अ पोस्टीरियर इंसिजन इज मेड एक्सटेंडिंग द एग्जिस्टिंग लैसरेशन मतलब अगर आप सिर्फ एक स्पेसिफिक यहाँ पर एक जनरली मतलब यू डू नॉट हैव टू you know, remember कि ये specific case आपके सामने तो नहीं आएगा तो सिर्फ आपके सामने example दी हुई कि जैसे इस example में इन्होंने एक posterior incision दी है right posterior incision दे के यहाँ पर इन्होंने two K wires are inserted to reduce the fracture fragments right so if you can see here यहाँ पर अल्ना का जो है fracture हुआ हुआ right इस picture में इन्होंने अल्ना का fracture show किया हुआ तो पहले इन्होंने एक इनिशियल इंसिजन दी यहाँ पर ये क्या किया इन्होंने कि दो के वायर्स जो हैं उनको इंसर्ट करके फ्रैक्चर फ्रेगमेंट्स को रिड्यूस कर दिया ठीक है राइट अ फिगर ऑफ एट वायरिंग इज एम्प्लॉयड टू सिक्योर द फ्रैक्चर साइड बैक इनटू द एनाटॉमिकल पोजीशन ठीक है सो ये फिगर ऑफ एट में जो है इन्होंने वायरिंग करके इसको साथ वायरिंग करके सारा इस पूरे स्ट्रक्चर को जो है ये पूरे जो फ्रेगमेंट्स हैं इनको आपस में एक दूसरे के साथ फिक्स कर दिए इस पूरे फ्रैक्चर को रिड्यूस कर दिया राइट
सो मोस्ट प्रेफर्ड मेथड टू वायर्स आर इंसर्टेड इन स्क्यूड कॉन्फ़िगरेशन, यानी ये पैरेलल अरेंजमेंट में नहीं होती, स्क्यूड कॉन्फ़िगरेशन है इनकी, मतलब दे आर नॉट पैरेलल टू ईच अदर. उसके बाद आ जाती है द टेंशन बैंड टेक्निक. सो टेंशन बैंड टेक्निक में क्या होता है कि बेसिकली दिस इज ऑल्सो टाइप ऑफ इंटरनल फिक्सेशन एंड इट इज यूज टू कन्वर्ट डिस्ट्रैक्शन फोर्सेज इंटू कंप्रेशन फोर्सेज प्रमोटिंग बोन हीलिंग. अब what is meant by distraction forces, right? आपको पता है compression forces क्या होते हैं? Compression forces होते हैं जब दो structures आपस में एक दूसरे के साथ squeeze हो रहे हो, यानी एक दूसरे के साथ compress हो रहे हो. तो बहुत से ऐसे fractures होते हैं जिनमें ये compression वाला factor आ जाता है. जैसे हमने impact fractures एक example देखी थी कि impact fractures में क्या होता है कि bone आपस में, मतलब एक bone break करेगी और जो bone का proximal segment है और जो bone का डिस्टल फ्रेगमेंट है वो क्या करेंगे, वो एक दूसरे के अंदर कोलाइड कर जाएंगे, एक दूसरे के अंदर इम्पैक्ट कर जाएंगे, एक दूसरे के अंदर कंप्रेस कर जाएंगे. ठीक है, ऐसे फ्रैक्चर्स के लिए ऐसे दीज आर नोन एज कंप्रेशन फ्रैक्चर्स. ठीक है, अब डिस्ट्रैक्शन फोर्सेस क्या होती हैं कि ऐसे फ्रैक्चर्स, मतलब या ऐसी ऐसी इंजरी जिसमें दो बोन फ्रेगमेंट्स एक दूसरे से अवे मूव कर गए हैं, राइट? सो टेंशन बैंड टेक्निक से क्या होता है कि हम बेसिकली कन्वर्जन जो सॉरी जो डिस्ट्रैक्शन फोर्सेस हैं जिन्होंने बोन्स को सेपरेट किया हुआ है उनको कंप्रेशन फोर्सेस में कन्वर्ट कर देते हैं, यानी दो फ्रेगमेंट्स को एक दूसरे के पास ले आते हैं. टोटली इम्पैक्ट भी नहीं करना कि बिल्कुल ही एक दूसरे के अंदर जो है उस कोलाइड कर जाए. दे नीड द दो दोस टू सर्फेसेस दे नीड टू कम क्लोज टू ईच अदर, राइट? So that the whole healing process can take place. So tension band technique में distraction forces को convert कर दिया है किसमें, compression forces में, ताकि bone healing का process जो है वो speed up हो सके. ठीक है, so यहाँ पर इन्होंने दिखाया हुआ है इस picture में tension band wire. So the loop of the tension band wire is shown prior to the tightening and the tension band wire is tightened by twisting the wire. यहाँ पर ऐसे twist करके इस पूरे wire को एक figure of eight यहाँ पर बनाया हुआ है. इसमें इन्होंने figure of eight बना के जो surfaces हैं उनको एक दूसरे के साथ compression forces में distraction forces को convert कर दिए, surfaces को एक दूसरे के पास ले आए हैं ताकि जो bone healing का process है वो speed up हो सके, bone properly अपना जो healing process उसमें जा सके, वहाँ पर callus, soft callus बने, फिर वो बोनी कैलस बने और फिर वो आराम आराम से अपने ड्यू टाइम में बोन रीमॉडलिंग की तरफ मूव करे और बोन अच्छे से हील हो जाए. ठीक है, सो फॉर दैट दिस टेंशन वायर टेंशन बैंड वायर्स कैन बी यूज्ड. उसके बाद आ जाते हैं स्क्रूज. ठीक है, नाउ व्हाट आर स्क्रूज? आपने नॉर्मली स्क्रूज का आपको आइडिया होगा, जिनको उर्दू में पेच भी कहते हैं. ठीक है, हम यूजली यूज करते हैं वेरियस चीजों के लिए, अपने कबर्ड्स के लिए, अपने डोर्स के लिए, इस तरह की चीजों के लिए हम स्क्रूज यूज करते हैं. सो सिमिलरली बोन्स को फिक्स करने के लिए भी कुछ स्पेशल टाइप के स्क्रूज यूज किए जा सकते हैं. ठीक है, अब यहाँ पर अगर आपके सामने जिस तरह ये एक पिक्चर आपको नजर आ रही है जिसमें इन्होंने एक एक्सरे दिखाया हुआ है बोन का और यहाँ पर इस बोन में इन्होंने एक स्क्रू इंसर्ट किया हुआ है. ठीक है, अब स्क्रूज से रिलेटेड कुछ टर्मिनोलॉजीज जो है उनको एक दफा देख लीजिए. ये अब आपके सामने एक स्क्रू है, अगर आप देखें तो एक स्क्रू के अराउंड जो है इस तरह से ये आपको टर्न्स नजर आ रहे हैं, राइट? ये जो टर्न्स हैं इनको कहते हैं थ्रेड्स. जहां से टर्न स्टार्ट हो रहा है दिस पॉइंट इज नोन एज द क्रेस्ट. ये जो आउटर थ्रेड का एक आउटर पार्ट है, ये जो इनवर्ड पोर्शन है इसको कहते हैं रूट. ठीक है, ये जो दो क्रेस्ट के बीच में ये जो डायमीटर है, जो टोटल आउटर जो डायमीटर है, इसको आउटर डायमीटर या मेजर डायमीटर कह रहे हैं. जो इनर वाली साइड पे ये इन सारी रूट्स को अगर आप देखें, इसको इस रूट को इस रूट से कंपेयर करें, मतलब ये जो पूरा डिस्टेंस है दिस इज नोन एज द माइनर डायमीटर. और पिच क्या होता है, ये दो थ्रेड्स के बीच वाला जो डिस्टेंस है दिस इज नोन एज द पिच. सो यू जस्ट बेसिकली नीड टू नो अबाउट द टर्मिनोलॉजीज. You don't need to go into the further details of what these are and how these are used because this is not relevant to your topic, right? So you should know about the terminologies that are being used in this this whole figure. Ke major diameter kya hota hai, minor kya hota hai, crest kya hota hai, root kya hota hai, pitch kya hota hai. There
there is you know a picture which has been shown to you in exams, तो आपको पता होना चाहिए कि crest क्या है, root क्या है, pitch क्या है, ठीक है? So the distance between two respective threads is known as a pitch, right? The outward portion is known as the crest, where you know the inner portion है जो inward को हुआ हुआ है उसको हम root कहते हैं. Outer diameter जो पूरे screw का diameter है, जो बाहर वाली सरफेस का, जो अंदर वाला जो हॉलो सरफेस है, वो जो अंदर वाला डायमीटर उसको माइनर डायमीटर या इनर डायमीटर कहते हैं. सो देयर आर टू बेसिक टाइप्स ऑफ स्क्रूज. दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दैट यू शुड नो. ठीक है, जो दो बेसिक टाइप्स हैं दे आर कॉर्टिकल एंड कैंसलस. ठीक है, इन दो बेसिक टाइप्स में कॉर्टिकल स्क्रूज कौन से होते हैं, जो कॉर्टिकल बोन्स के लिए हम यूज करते हैं. यू ऑल आर वेरी वेल अवेयर ऑफ व्हाट अ कॉर्टिकल बोन्स, राइट? और कैंसलस स्क्रूज कौन से होते हैं, जो कैंसलस बोन्स के लिए यूज करते हैं. अब अगर आप इस फिगर में देखें तो यहाँ पर हेयर दे हैव शोन यू अ कॉर्टिक स्क्रू एंड हेयर दे हैव शोन यू अ कैंसलस स्क्रू. कॉर्टिक स्क्रू में अगर आप देखें तो ये फाइन थ्रेड्स जो है ये थ्रू आउट द शाफ्ट, थ्रू आउट द लेंथ ऑफ दिस screw you can see these fine threads here, right? ये जो twists हैं, turns हैं, ये throughout the shaft आपको मिलेगा. और ये क्या करते हैं, this will enhance the stability of you know the fracture. You need to if the fracture, if you're applying the screw on a cortex bone, obviously a cortex bone requires more stability, so पूरे shaft के ऊपर आपको इस तरह से fine threads मिलेंगे. जबकि अगर आप ये cancellous bone screw देखें तो इसमें जो है एजेस के ऊपर आपको कुछ पोर्शन जो है वो बेयर मिलेगा, कुछ पोर्शन के ऊपर आपको ये थ्रेड्स मिल रहे हैं. ठीक है, सो हाउ कैन स्क्रूज बी अप्लाइड. एक स्क्रू भी यूज किया जा सकता है, दो भी किए जा सकते हैं. अगर एक स्क्रू यूज किया जा रहा है तो इट कैन बी यूज परपेंडिकुलर टू द बोन सर्फेस, विच इज द स्टैंडर्डाइज मेथड. और दो स्क्रूज जो है वो पैरेलल भी यूज किए जा सकते हैं. अच्छा, सो अब उसके बाद आ जाते हैं, यूजिंग स्क्रूज इन बायोकॉर्टिकल मैनर ऑल्सो इंक्रीजेस द स्ट्रेंथ ऑफ फिक्सेशन. बायोकॉर्टिकल मैनर क्या होता है कि बेसिकली एक स्क्रू दो दफा कॉर्टिक्स में से गुजर होते हैं. जैसे फॉर एग्जांपल अगर आपके पास एक बोन है, यहाँ से ये फ्रैक्चर हो गई है, ठीक है, यहाँ पर इस साइड के ऊपर जिस भी साइड पे एक, फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बताऊंगी आगे की प्लेट कहाँ पर लगाते हैं. सपोज यहाँ पर प्लेट लगी है, ठीक है, और यहां से स्क्रू एंटर हो रहा है बोन कॉर्टेक्स में, और दो दफा दूसरी दफा मतलब एक एज से लेके बोन के दूसरे एज तक इस पूरे एरिया में ये स्क्रू अप्लाई हो रहा है. दिस इज नोन एज अ बायोकॉर्टिकल मैनर ऑफ अप्लाइंग स्क्रू. ठीक है, और बायोकॉर्टिकल स्क्रू, सो बायोकॉर्टिकल स्क्रूज दे इंक्रीज द स्ट्रेंथ ऑफ फिक्स. अब इन स्क्रूज के साथ इट इज वेरी इंपॉर्टेंट दैट यू हैव अप्लाइड प्लेट एज वेल. प्लेट्स आर इम्पॉर्टेंट टू होल्ड दीज स्क्रूज इन प्लेस, ठीक है, एंड टू प्रोवाइड अ फिक्सेशन फॉर दिस फ्रैक्चर. अब प्लेट कौन सी साइड पे अप्लाई करते हैं, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट थिंग टू रिमेम्बर. अब एक बोन फ्रैक्चर की, ठीक है, एक साइड पे बेंडिंग आएगी, दूसरी साइड पे टेंशन आएगी, ठीक है, टेंशन आएगी तो वो दोनों सर्फेसेस पुल अवे हो जाएंगी. जैसे यहाँ पर आपको नजर आ रही है कि अगर आप इस पोर्शन पे देखें, इस एरिया में इस साइड के ऊपर टेंशन आ रही है और यहाँ पर कंप्रेशन आ रही है, ठीक है, तो जिस साइड पे टेंशन आ रही है, जहां से ये दो सर्फेसेस अपार्ट मूव कर रही है, वेयर दीज टू सर्फेसेस आर पुल्ड अवे फ्रॉम ईच अदर, दिस इज साइड वेयर यू विल अप्लाई द plate. A very important question, I'll probably ask you this question in your viva or in your exam. You should remember this, ki plate jo hai jab bhi apply karni hai wo kis side pe apply karni hai, ki the fractured side jahan par tension apply ho rahi hai us side ke upar ye plate apply hogi. Theek hai, a plate must be placed on a convex side to counteract the distraction forces. Theek hai, तो कन्वेक्स साइड पे आपने जो है वो प्लेट अप्लाई करनी है, कनकेव साइड पे नहीं करनी है, क्योंकि यहाँ पर कंप्रेशन आ रहा है, यहाँ पर टेंशन आ रही है, ठीक है, सो यू नीड टू प्लेस इट एट द कन्वेक्स साइड. टेंशन बैंड प्लेट इज अ प्लेट अप्लाई टू द टेंशन साइड ऑफ अ बोन सो दैट टेंशन फोर्सेज ऑन द प्लेट आर कन्वर्टेड टू कंप्रेशन फोर्सेज.
वही बात होगी कि टेंशन फोर्सेस जिन्होंने दो फ्रेगमेंट्स या दो बोन्स को सेपरेट किया हुआ था एक दूसरे से, उनको वापस कंप्रेशन की तरफ ले जाके फिक्स कर दिया गया है विद द हेल्प ऑफ टेंशन बैंड प्लेटिंग. ठीक है. सो नाउ डेज सच प्लेट्स आर यूज दैट प्रिजर्व द पेरियोस्टियल ब्लड सप्लाई, बिकॉज इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि पेरियोस्टियल ब्लड सप्लाई जो है वो मेंटेन रहे एंड प्रोसेस ऑफ फ्रैक्चर हीलिंग इज यू नो इट टेक्स प्लेस एफिशिएंटली. उसके बाद आ जाते हैं बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर्स, वेरी इंपॉर्टेंट. बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर्स आर नाउडेज यूज्ड टू यू नो दे आर बेसिकली उनको यूज किया जाता है जो बाकी ऑर्थोटिक डिवाइसेस जो ये ऑर्थोपेडिक डिवाइस फिक्सेशन डिवाइस उनको बेसिकली इन इस मटेरियल से रिप्लेस कर दिया गया. बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर्स क्या होते हैं जो इजीली बॉडी के अंदर डिग्रेड कर जाते हैं बाय द हेल्प ऑफ हाइड्रोलिसिस और द हेल्प ऑफ एंजाइम्स. ठीक है. सो इसमें क्या यूज किया जा सकता है? पॉलीलैक्टिक एसिड इज यूज दीज डेज. बायोडिग्रेडेबल विद सब्सटेंसेस व्हिच ब्रेक्स इनटू यूजफुल सब्सटेंसेस लाइक N2O2, CO2H2O एंड अदर इनऑर्गेनिक सॉल्ट्स. तो अगर आप इन फिक्सेशन डिवाइसेस को रिप्लेस कर दें विद बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर्स तो ये बॉडी के अंदर विद टाइम खुद ही से डिग्रेड कर जाएंगे. इसकी क्या इम्पोर्टेंस होगी कि बिकॉज ये बॉडी के अंदर इजीली डिग्रेड कर गए हैं बिकॉज ऑफ दैट द पर्सन ही डज नॉट हैव एनी नीड टू रिक्वायर अ सेकेंडरी ऑपरेशन. सेकेंडरी ऑपरेशन की जरूरत नहीं पड़ेगी. जो एक सेकेंडरी ऑपरेशन होता है कि वो जो फिक्सेशन डिवाइसेस है उनको रिमूव करने की जरूरत नहीं पड़ेगी. वो बॉडी के अंदर आफ्टर देयर यू नो ड्यू टाइम हैज पास्ड दे विल डीग्रेड एज अ रिजल्ट ऑफ हाइड्रोलिसिस और एज अ रिजल्ट ऑफ एंजाइम एक्टिविटी. ठीक है. बट इसका एक और क्लिनिकल सिग्निफिकेंस जो एक चीज विच इज वेरी इंपॉर्टेंट टू रिमेम्बर इज दैट द मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ऑब्वियसली विल स्टार्ट डिग्रेडिंग विद टाइम. सो देयर मैकेनिकल प्रॉपर्टीज विल ऑल्सो डिक्रीज विद टाइम. राइट. दे आर मोर फ्लेक्सीबल देन मेटल. ठीक है. एंड लेस मैकेनिकल स्ट्रेंथ देन मेटल्स. ऑब्वियसली जब ज्यादा फ्लेक्सीबल होंगे तो मेटल्स से कंपेरिजन अगर आप करें तो इनकी मैकेनिकल स्ट्रेंथ जो है वो लेस होती है. ठीक है. सो व्हाट डिड वी स्टडी इन टुडेज लेक्चर? लेट अस हैव अ रिव्यू ऑफ व्हाट वी हैड अ लुक एट इन टुडेज लेक्चर. सो बेसिकली हमारा जो आज का लेक्चर था उसका मेजर फोकस ये था दैट वी हैड टू यू नो हैव अ ब्रीफ ओवरव्यू of the various fixation devices that can be used to promote the healing process of a fracture by holding that fracture in its normal position. Usko fix karne ke liye hum kin kin cheezon ko use kar sakte hain. So first of all we had a look at wires. Wires ke bare mein humne padha, humne discuss kiya ki kuch tools hain jinko use kiya ja sakta hai wires ko tighten rakhne ke liye. और ये चीज देखी कि वायर्स एज कम्पेयर टू अदर फिक्सेशन डिवाइसेस उनकी स्टेबिलिटी जो है वो लेस होती है. फिर हमने के वायर्स देखी. उसमें के वायर्स हमने देखा कि परक्यूटेनियसली के वायर्स अप्लाई हो जाती हैं. ठीक है. और बोन छोटे छोटे बोन फ्रेगमेंट्स जहाँ पर हुए हैं उन बोन फ्रेगमेंट्स को अपनी नॉर्मल पोजिशन में होल्ड करने के लिए ये के वायर्स इंसर्ट की जाती हैं और उसके बाद जो है उनको एक्सेसिव वायर को कट करके उसको कास्ट अप्लाई कर दिया जाता है. ठीक है. फिर उसके बाद हमें देखे स्टेपल्स. स्टेपल्स का मैंने आपको पूरी वीडियो एक दिखा दी जिसमें उन्होंने दिखाया हुआ था कि किस तरह से दो बोन फ्रेगमेंट्स को स्टेपल्स ने होल्ड करके रखा हुआ था. सो बिफोर अप्लाइंग स्टेपल्स यू ड्रिल होल्स थ्रू द बोन्स एंड देन यू नो इंसर्ट द स्टेपल्स एंड यू नो वंस द स्टेपल्स हैव बीन इंसर्टेड वो बोन फ्रेगमेंट्स को होल्ड करके रखते हैं. बट अगेन एज कम्पेयर टू अदर फिक्सेशन डिवाइसेज ये कंपेरेटिवली थोड़ी सी कम स्टेबिलिटी प्रोवाइड करते हैं. ठीक है. देन वी हैड अ लुक एट स्क्रूज. स्क्रूज के बारे में मैंने आपको बताया है कि स्क्रूज जो हैं उसमें क्या क्या पार्ट्स होते हैं. एक आउटर डायमीटर होता है और एक इनर डायमीटर होता है. देन पिच होती है, थ्रेड्स होते हैं जो उसके जो ट्विस्ट होते हैं उनको हम थ्रेड्स कहते हैं. जो आउटर पोर्शन है थ्रेड का दैट इज अ क्रेस्ट एंड जो इनर पोर्शन है जो जहाँ वो अंदर की तरफ जहाँ वो टर्न करे दैट इज द रूट. ठीक है. एंड पिच जो है दैट इज द डिस्टेंस बिटवीन टू रिस्पेक्टिव थ्रेड्स. देन वी हैड अ लुक एट टू डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्क्रूज, टू मेजर बेसिक टाइप्स ऑफ स्क्रूज जिसमें वी हैव द कॉर्टिकल स्क्रू एंड द कैंसिलर स्क्रू. उसमें मैंने आपको बताया कि जो कॉर्टिकल स्क्रू होता है उसमें थ्रू आउट द शाफ्ट ऑफ द स्क्रू आपको थ्रेड्स मिलते हैं.
because that needs to properly hold the strong, dense cortical bone. As compared to that, जो कैंसिलस बोन्स होती है उनमें क्या होते हैं, उनमें जो थ्रेड्स होते हैं वो कुछ पोर्शन के ऊपर थ्रेड्स प्रेजेंट होते हैं और बाकी जो शाफ्ट होती है वो बेयर होती है. ठीक है, फिर हमने कॉन्फ़िगरेशन देखी. कॉन्फ़िगरेशन में हमने देखा कि यू नो वी कैन आइदर यूज इट, वी कैन यूज अ सिंगल स्क्रू, वी कैन यूज टू स्क्रूज, और बहुत इंपॉर्टेंट जिसने चीज याद रखने वाली है वो बाइकॉर्टिकल स्क्रूज हैं. मैंने आपको बताया कि बाइकॉर्टिकल मैनर ऑफ अप्लाइंग स्क्रूज क्या होते हैं कि उसमें जो स्क्रू होते हैं वो दो दफा कॉर्टिक्स को क्रॉस करते हैं, यानी जिस साइड पर प्लेट अप्लाई है वहां से लेके दूसरे ऑपोजिट साइड तक वो एक्सटेंड करते हैं और वो ज्यादा स्टेबल तरीके से इसको होल्ड करके रखते हैं. तो प्लेट के बारे में पढ़ा है कि प्लेट जो है ये वेरी इंपॉर्टेंट टू रिमेम्बर कि जिस साइड के ऊपर जो बोन फ्रैक्चर करती है तो एक साइड पे कंप्रेशन आएगा, एक साइड पे टेंशन आएगी. जिस साइड पे टेंशन है वहां पर जो है प्लेट अप्लाई कर दी जाती है ताकि जो है वो टेंशन को कंप्रेशन में कन्वर्ट करके बोन हीलिंग को एनहांस कर दिया जाए. ठीक है, और लास्ट जो टॉपिक हमने देखा है दैट इज बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर्स, जिनका मैंने आपको बताया कि ये ऐसे सब्सटेंसेस होते हैं जो कि बॉडी के अंदर यूज ब्रेक डाउन करके यूजफुल सब्सटेंसेस प्रोवाइड प्रोड्यूस कर देते हैं, लाइक नाइट्रोजन, लाइक ऑक्सीजन, राइट, लाइक दीज स्ट्रक्चर्स विच आर नॉट हार्मफुल. सो इनका क्या इंपॉर्टेंस है, इनकी इंपॉर्टेंस भी याद रखना इज यू नो वेरी इंपॉर्टेंट. सो इनकी इंपॉर्टेंस क्या होती है कि बेसिकली these biodegradable products, these biodegradable materials, polymers can easily degrade in the body, hydrolysis ke process, enzyme reaction ke result mein ye khud hi body ke andar jo hai wo with time, in the due time, ye degrade kar jate hain and it saves the person from a secondary, you know, a second surgery, a secondary process jo hai. सर्जिकल रिमूवल ऑफ फिक्सेशन डिवाइस, उस प्रोसेस से बेसिकली वो पेशेंट को सेव कर लेते हैं, राइट. एंड लेकिन इसकी डिसएडवांटेज क्या है कि ये विद टाइम जब डिटीरियोरेट करेंगे या डिग्रेड करेंगे तो इनकी मैकेनिकल प्रॉपर्टीज जो है वो लूज हो जाएंगी एंड ऑब्वियसली दे आर नॉट एज स्ट्रॉन्ग एज मेटल. सो दिस वॉज टुडेज लेक्चर एंड नाउ वी हैव कम्प्लीटेड द टॉपिक ऑफ फ्रैक्चर्स. सो थैंक यू वेरी मच.